हे एवरीवन, तो आज मेरी मिनी व्लॉग का डे 3 था। आज मुझे उठने में कोई तकलीफ़ नहीं हुई जो पिछले 2 दिनों में हो रही थी। पिछले 2 दिनों में जब मैं उठती थी तब मुझे ऐसा लगता था जैसे मैंने नए जन्म ले लिया हो, पर अब मुझे ऐसा नहीं लगता। अब मुझे एक्सरसाइज करके काफ़ी अच्छा लग रहा है। मतलब आज मैंने फ़्रेश फ़ील किया, काफ़ी फ़्रेश फ़ील हुआ। और नेचर का साउंड ना यहाँ पे सुबह-सुबह जब आप वॉक करते हो बहुत ही अच्छा होता है। नेचर तो काफ़ी अच्छा लगता है और ऐसा फ़ील होता है जैसे कि आप हेवन में पहुँच गए हो सुबह-सुबह। क्योंकि दिन भर तो बहुत शोर-शराबा रहता है, पर सुबह-सुबह जब आप थोड़ी देर के लिए वॉक करते हो और शांति से बैठते हो, ठंडी-ठंडी हवा जब आपके शरीर को छूती है तो काफ़ी अच्छा लगता है। यही था मेरा मॉर्निंग रूटीन। ओके, बाय बाय।